हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आप लोगों के लिए एक छोटी सी अनबॉक्सिंग वीडियो लेके आया हूँ। मैंने कुछ टाइम पहले आपको मेरे ऑफिस में एक जो पीसी पड़ा हुआ था वो दिखाया था। तो कुछ टाइम पहले उसका कीबोर्ड ख़राब हो गया था। वो ऑफिस में क्या है कि ज़्यादा कीबोर्ड की इस्तेमाल होता नहीं, मुझे कोई लोकल सा कीबोर्ड चाहिए था। तो मैंने अपने लिए एक चीज़ ठीक ठाक से, जब मेरे को सस्ते में ये कीबोर्ड पड़ गया, ये मैंने बुलवाया था। तो सोचा आपको इसके बारे में बता दूँ थोड़ा। तो ये कीबोर्ड ज़ेब्रोनिक्स का है। ये इसका मॉडल नंबर है K35। और इसके साथ अपन को मिल जाता है यहाँ पर ये स्लिम डिज़ाइन विथ रुपए की। और ये इतनी लंबी इसकी केबल, ब्लेडेड केबल नहीं आती, लेकिन ठीक ठाक केबल मिल जाती है। ज़्यादा कुछ यूज़ नहीं था, इसलिए मैंने ये लोकल से कीबोर्ड ले लिया है। मैमलिन कीबोर्ड है। कुछ बातें इसकी पीछे यहाँ भी लिखी हैं। ये इसका गलत, ये मैंने ऑनलाइन नहीं खरीदा है, ऐसे ही लोकल मार्केट से लेके आया था। ये सब इसके बारे में लिखा हुआ है। तो चलिए इसको खोल के देखते हैं डब्बा, कैसा क्या कीबोर्ड मिलता है हमें, कैसी क्वालिटी है। और तो जैसे ही अपन डब्बा खोलेंगे, सबसे पहले अपन कीबोर्ड रखा मिल जाता है इस पॉलीथीन के अंदर। और ये छोटी सी किताब, इसके अलावा और कुछ नहीं है डब्बे में। अब जब से पहले अपन इसको देखेंगे तो यहाँ पे अपन को ऐसी कुछ इसकी ये वाली केबल मिल जाती है, टाइप ये वाली USB वाली। और इतनी लंबी इसकी कुछ केबल है, 1.2 मीटर की। मैमलिन केबल नहीं है, नॉर्मली केबल है। ऐसी कुछ क्वालिटी, बहुत मतलब अच्छी क्वालिटी तो नहीं है, लेकिन ठीक है, हाँ काम चला हुआ है। पैसे के हिसाब से इतनी बहुत है। और पीछे की तरफ अगर आप इसको खोलेंगे, सबसे पहले मैं इसकी पॉलीथीन निकाल लेता हूँ। तो ऐसी कुछ अपन को ये मिल जाती है। ये इसका वोल्टेज है, इतना ये मतलब करंट लेता है जब ये यूज़ होता है तब, 5 वोल्ट्स का। और ऐसे कुछ अपन को कीबोर्ड की डिज़ाइन मिल जाती है। इसको थोड़ा सा ऊपर उठाने के लिए यहाँ पे पीछे क्लिप भी दिए हैं इसमें दोनों तरफ। और यहाँ पे ये बेसिक सा सिंपल सा कीबोर्ड है, ज़्यादा कुछ खास है नहीं। ऐसी कुछ कीज़ की क्वालिटी मिल जाती है। तो जिन लोगों को सिर्फ मतलब ऐसा कुछ खास टाइपिंग नहीं करनी, बेसिक सा चाहिए ऑफिस में रखने के लिए, वर्कर्स को देने के लिए, तो उनके लिए ये कीबोर्ड इनफ है। इसी काम के लिए मैंने लिया था। लगभग 200 रुपये का मुझे लोकल में मिल गया था ये। तो मेरे काम इसमें फुलफ़िल कर दिए। बाकी ज़ेब्रोनिक्स कंपनी का अच्छा खासा ठीक ठाक है, इनफ है। मतलब अगर बेसिक सा कीबोर्ड है स्टार्टिंग रेंज का। तो ऐसी कुछ वीडियो थी इसके बारे में, ऐसी कुछ की साउंड है इसकी। यहाँ पे इसमें जो मेंशन किया था पीछे की डब्बे पे, ये विथ रुपये की। तो वो अगर आप मतलब कंप्यूटर पे कहीं बार बार हिसाब लिखते हैं तो उसमें ये काम आती है। ये बटन दिए है इसमें यहाँ पे। तो ऐसा कुछ कीबोर्ड था। अगर आपको पसंद आया हो, अगर किसी और चीज़ की आपको वीडियो चाहिए हो, तो मुझे कमेंट्स में बता दीजिएगा। बाकी वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। थैंक यू सो मच।